नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे हरड़ के बारे में। हरड़, जिसको आयुर्वेद में हरितकी भी कहा जाता है। यदि छोटी हरड़ को बादाम के तेल में सेककर पाउडर बनाएं एवं उसका आधे से एक छोटा चम्मच रात में सोते समय गर्म पानी से लें तो इससे पेट साफ होता है। छोटी हरड़ को चूसने से सूखी खांसी में बहुत आराम मिलता है। ऋतु के हिसाब से यानी कि सीजन के हिसाब से हरड़ का सेवन हमेशा अच्छे स्वास्थ्य को बनाए रखने में बहुत ही मददगार साबित होता है। साथियों, शिशिर, बसंत, ग्रीष्म, वर्षा, शरद एवं हेमंत, ये 6 ऋतुएं हमारे एक वर्ष में मानी जाती हैं। ऐसे में हरड़ को क्रमशः पिपली, शहद, गुड़, सेंधा नमक, आंवला एवं सौंठ के साथ यदि आप लेते हैं तो आप देखेंगे पूरे वर्ष पर्यंत आप अच्छे स्वास्थ्य को एंजॉय करेंगे। हरड़ का चूर्ण सौंठ, गुड़ व सेंधा नमक बराबर मात्रा में मिला करके छोटी छोटी गोलियां बनाएं। इनमें से 2 गोली को यदि आप सुबह शाम लेते हैं तो आपकी जठराग्नि प्रदीप्त रहती है, आपको खुलकर भूख लगती है, खाना भी अच्छी प्रकार पचता है और अजीर्ण की स्थिति कभी नहीं आती। कब्ज होने पर हरड़ के मुरब्बे का प्रयोग भी किया जाता है। हरड़ के मुरब्बे को यदि आप रात्रि में खाकर ऊपर से दूध पीते हैं तो सुबह अच्छे से पेट साफ होता है।